अगर आपकी बिल्ली की आंखें पीली या गोल्डन है तो समझ लीजिए ये आंखें सिर्फ खूबसूरत नहीं बल्कि तेज, चौकस और शिकार की महारत की निशानी है। ऐसी बिल्लियां आपके घर में एनर्जी और प्रोटेक्शन भी लाती हैं, मतलब जैसे एक छोटा सा गार्डिंग एंजल। और अगर आपकी बिल्ली की आंखें नीली हैं तो वो आंखें प्यूरिटी और आध्यात्मिकता की निशानी है। एक नजर में दिल को सुकून मिलता है, जैसे छोटा सा मेडिटेशन बडी। हरी आंखों वाली बिल्लियां वो तो बिल्कुल मिस्टिकल और रेयर हैं, इतनी वफादार कि आपकी हर छोटी खुशी और गम में साथ देती है। और अगर आपकी बिल्ली की आंखें 2 रंग की हैं तो यकीन मानिए ये बिल्कुल सुपर रेयर और यूनिक है। ऐसी आंखें आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी को अट्रैक्ट करती हैं, जैसे छोटा सा लकी चार्म। अब आप बताइए आपकी बिल्ली की आंखों का रंग कौन सा है?